ए लड़की प्लीज ऐसा मत कर। ए लड़की मुझे आज के दौर क्यों ले जा रही है, मुझे आज से बहुत डर लगता है। अरे तूने तो मेरा आज से रंग बदल दिया। ओ बाप रे बाप लड़की ये तू क्या कर रही है? प्लीज लड़की मेरे कपड़े को मत तार। अबे लड़की तुझ में तमीज नहीं है, इतनी जोर से फेंकती है मुझे। अरे यार अब क्या तू मेरा कचूमड़ बनाएगी क्या? अरे दोस्तों कोई तो मुझे इस लड़की से बचा लो। अब देखो पता नहीं क्या लिया ये सफेद सी क्रीम। देख लेना दोस्तों इसको भी मेरे ऊपर गिरेगी ये लड़की। अबे अबे इसने तो सच में सफेद क्रीम मेरे ऊपर गिर दी। ए लड़की तू ये क्या कर रही है? मुझको छोड़ दे वरना मैं तुझको शराब दे दूंगा। दोस्तों ये तो पाखंडी मुझे खा जाएगी। मेरी आत्मा की शांति के लिए वीडियो को लाइक कर दो। अरे वाह ये तो बहुत टेस्टी था।